तो हेलो दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये एक स्टूडेंट का स्कोर कार्ड है रेलवे ग्रुप डी का। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका कैटेगरी ईडब्ल्यूएस है और इसका डेट क्या था एग्ज़ाम का देख लीजिए, 17/8/2022 और टाइमिंग था 12:45 PM से 2:15 PM। और रॉ मार्क्स इसका कितना बन रहा है यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, 75.338 इसका रॉ मार्क्स बन रहा है। और परसेंटाइल स्कोर कितना बन रहा है दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए 97.94330। और यहाँ पे परसेंटाइल स्कोर आप लोगों का होता है दोस्तों इस बार। पहले परसेंटाइल स्कोर नहीं होता था, लेकिन इस बार परसेंटाइल स्कोर आप लोगों का होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को एक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ।